ये है। और देखे, मेरे पाँच साल भी भी जो देखे तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप लोग पूरी साथ दें, ताकत के साथ खड़े रहे और मेरी बातें जनता तक पहुँचाए यही मुझे आज कहना था जय श्री श्री मी प्रवीण कांबळे महाराष्ट्र न्यूज नेटवर्क मध्ये आपल्या सर्वांचे सहर्ष स्वागत करतो मीरा भाईंदर शहरामध्ये सर्व विषयावर चर्चा होते सर्व विषयाची मीटिंग घेतली जाते परंतु मीरा भाईंदर शहरामध्ये तसेच संपूर्ण महाराष्ट्रामध्ये उपेक्षित असलेला रिक्षावाला ज्याला कधी विचारात घेतल्या जात नाही त्या रिक्षावाल्याच्या समस्या जाणून घेण्यासाठी आज आमदार माजी आमदार नरेंद्र मेहता यांनी आज या ठिकाणी एक सभा लावली होती ज्यामध्ये थेट संवाद रिक्षावाल्यांशी डायरेक्ट त्यांच्या समस्या जाणून घेण्याकरता सेंट्रल प्लाझा शीतलनगर मीरा रोड या ठिकाणी या सभेच्या माध्यमातून एका मीटिंगच्या माध्यमातून नरेंद्र मा आमदार नरेंद्र मेहता माजी आमदार नरेंद्र मेहता यांनी या ठिकाणी थेट संवाद कार्यक्रम लावला होता या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून रिक्षावाल्यांच्या होत असलेल्या विविध समस्यांवर चर्चा करण्यात आली रिक्षावाल्यांनी विविध प्रश्न या ठिकाणी माजी आमदार नरेंद्र मेहता यांच्याकडे मांडले त्यांनी सांगितलं की मीरा रोड मीरा भाईना जोडून मी आपुलकीचा संबंध या ठिकाणी जोडण्यासाठी थेट संवाद करण्यात आला चला तर मग पाहूया या थेट संवादमध्ये आमदार नरेंद्र मेहता यांनी काय सांगितलं कशा पद्धतीने हे थेट संवाद कार्यक्रम संपन्न पडला इथून पुढे रिक्षावाल्यांचा न्याय

सर हो आज या ठिकाणी रिक्षावाल्यांची होती काय विषय होता नंतर नाही आम्ही विविध क्षेत्राची बैठक घेतोय या मीराबंज शहरमध्ये सध्या खड्ड्याची जी परिस्थिती आहे त्यापासून लोक त्रस्त आहे रिक्षेवाले त्रस्त अनेक रिक्षांनी सांगितलं आमची अजून पण अडचणी तुम्ही एक बैठक घ्या त्यानिमित्ताने आज बैठक आयोजित केली होती त्यांचे काही पोलिसांचे प्रश्न आहे काही महापालिकेचे प्रश्न आणि काही खड्ड्यांचे प्रश्न आहेत आश्वास तुमके प्रश्न एक एक कर तो मार्गी लापाल आयुक्ता संग रिक्शा स्टैंड से तो तो जागता तो है के तो का जाग महापालिक में तुम्हें करा तथे रिक्शा जे खडे हैं महापालिक त्वरित भरुन दिन ज्यादा कॉन्स्टेबल कड़ना ट्राफिक डिपार्ट हवालदार रिक्शा वाले जो त्रास तो होते हैं ते सामान आणताना त्यांना त्रास दिला होता फाईन केला जातो दंड केला जातो सामान्य व्यक्ती आहे एखादा चूप होत असेल तर त्याला दुर्लक्ष करताल तर करायला पाहिजे परंतु जामीन भेटून कशा नक्कीच कारवाई केली पाहिजे पण केवळ त्रास देता कामा नाही आणि एकेरी जे भाषा वापर आरोग्य रिक्षा आहेत ते समानाने वापरली पाहिजे असं आमचंही मत आहे त्यांचंही मत आहे या सगळ्या गोष्टी आम्ही पुलिस कमिश्नर लेटेक आज मांडणार आहोत आणि रिक्षावाल्यांचे जे काही प्रश्न आए सोया मनना है कि ने चार स्टैंड प्रत्येक दिवस होता चालीस रुपये महिन्याला एक रिक्षावाला बाराशे रुपये एक नावाने वसुली करतात ती सुद्धा तक्रार आम्ही करणार आहोत

बातें थी वो ये थी कि शहर में बहुत खड्डे जिसके कारण रिक्शे का भी डैमेजेस होता है रिक्शा पलटी होने का तकलीफ है पैसेंजर को तकलीफ़ होती है और साथ ही साथ रिक्शा स्टैंड की तकलीफ भी नगर पालिके से निगड़े थे तो हमने उनसे कहा कि कमिश्नर से बात करके म्यूनसिपल कमिश्नर का समाधान करेंगे खड्डे भरे जाएंगे साथ ही साथ कुछ कांस्टेबल जो है रिक्शे वाले को बहुत ज़्यादा तकलीफ देते हैं जैसे उनके गाड़ी में कुछ माल है तो दंड करना फाइन करना तकलीफ देना आरे तुरे बोलना इसके ऊपर मैंने कहा था कि पुलिस कमिश्नर से बात करके इसका भी समाधान हम करेंगे कुछ रिक्शे वाला कह मिराड़ में सकें चार स्टैंड है हर स्टैंड के ऊपर दस रुपया रोज का ले जाता है चालीस के हिसाब से बारह सौ रुपया दिन का होता है अब यहाँ की विधायक का काम था कि इसे रोकना लेकिन नहीं रुका ये बात भी हम पुलिस से रख के इससे किस तरह रोका जाए इसके लिए प्रयास करूंगा धन्यवाद हाईवे एक एक करके तो फिर हमारे यहाँ पे नौकरियां कहां से मिलेगी हमारे यहाँ पे जॉब से मिलेगा? आप जब एक फैक्ट्री बनती है तो जॉब भी तैयार होता है और व्यापार भी तैयार होता है इस तरह का आपसे कहना है तो मैं उम्मीद करूँ आप सभी लोग आशीर्वाद देंगे अभी भी मन में कुछ है तो बोल दीजिए फिर तो कहता हूँ मैं व्यापार करता हूँ लेकिन व्यापार करके जो मजा नहीं आता है ना। जीवन जीने का वर्ग तो मतलब उसकी जान बचाने हो या उसका घर संभालने हो तो उस दिन आपको खुशी कौन दो हजार रूपए कमाई की या उसकी मदद की वाली ईमानदारी से बताइए स्वाभाविक है तो मैं भी हिंसा नहीं मेरा भी दिल है तो इस काम में लगता है मजा आता है जो व्यापार करके नहीं आता है ये मैं आपको सच कहता हूँ ये हकीकत है और इसीलिए शौक इसे कहते हर आदमी को शौक होता है किसी को गणपति मंडल में मजा आता है किसी को दही हंडी में आता है किसी को नवरात्र में आता है किसी को रिक्शा इंजन बना के आता है किसी को समाज की संस्था बना के आता है किसी को मंदिर निर्माण में आता है सभी को अलग अलग आता है इन सब पे कमाई है क्या किसी पर भी कमाई नहीं लेकिन फिर तो भी लोग काम करते शौक से तो मैं उम्मीद करता हूँ इस बार आप सभी लोग आशीर्वाद देंगे देखिए मैं फिर कहता हूँ इस बार भी चुनाव में मेरे काम की बात नहीं करेंगे ना अपने काम की बात करेंगे वो व्यक्तिगत ही चलाएंगे वो व्यक्तिगत ही चलाएंगे और दूसरा मैं तो हरा हूँ ना मैं वैसे भी जवाबदार हूँ किसी के लिए किसी नहीं। किसी नहीं बोल नहीं, नहीं जीते हो मैं किसी भी चीज का वैसे भी जवाबदार नहीं हूँ लेकिन फिर भी शहर को अपना समझता हूँ इसलिए मैंने कहा महीने आपके आपसे कर वादा तो करता हूँ आने वाले तीन साल में इस शहर के अंदर सभी रोड अच्छे होंगे चौड़े होंगे साफ सुथरे होंगे साथ ही साथ जो आपने ये जो दादागिरी गई पुलिस वाले की आपको विश्वास दिलाता हूँ हंड्रेड परसेंट खत्म करके दूंगा अब मैं कुर्सी पे नहीं हूं और जो तो चालीस रुपए वाला जो आपने कहा अगर आप चुप भी गए ना तब भी मेरे जैसा आदमी डंडा लेके खड़ा होगा किसके बाप की ताकत आने भी मैं दिखा दूंगा मैं अपने, मैं, मैं, मैं अपने जीवन में आज तक किसी से डरा नहीं ना लड़ा अपने में इतनी शक्ति है इतनी बुद्धि है इतनी क्षमता है कि बिगर लड़े हम सब कुछ कर सकता है कायदे का नॉलेज रखता हूँ अनुभव रखता हूँ लोगों की जरूरतों को समझता हूँ इसलिए आपका आज जो समय मुझे मिला है वो समय आपका कर्ज है मुझ पे। किसी दिन कोई भी रिक्शा वाला भाई मेरे घर तक आएगा तो आपको विश्वास दिलाता हूँ तो खाली हाथ नहीं जाएगा इतना ही महिला चुनाव है इसलिए नहीं जब हम मिलते हैं तो मुझे भी आपकी भावनाओं के प्रति आदर होता है और आपको भी हमारी भावनाओं के प्रति आदर होता है और विश्वास दिलाता हूँ कि जो गलतियां मुझसे हुई उसके लिए क्षमा याचना लेकिन अगले साल जब चुन के आने के बाद आप क्या हर साल कम से कम एक रिक्शा वाले की बैठक करेंगे ताकि हमारे विचार आदान प्रदान हो सके ये आपके विचार देखे मेरे पांच साथ भी आपने देखे तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप लोग पूरे साथ दें ताकत के साथ खड़े रहे और मेरी बातें जनता तक पहुँचाए यही मुझे आज कहना था जय श्री राम भारत माता जी भारत माता जी पाने करता महाराष्ट्र न्यूज नेटवर्क चैनल सब्सक्राइब करा लाइक करा और तुम्हारा प्रतिक्रिया स्थित जरूर कहवा नमस्कार जय महाराष्ट्र